दरअसल बहुत मुफीद इन मानों में है कि रोज़मर्रा काम आने वाली दवा है और सिलिशिया के साथ इसका गहरा ताल्लुक है। और सिलिशिया जिन मरीजों में कोई काम करती है और फिर काम छोड़ दे, वहाँ हेपेसल्फ मुफीद होती है। और रोज़मर्रा की जो आम इन्फेक्शन है उनमें हेपेसल्फ बहुत अच्छा काम करती है। बाज़ दफ़ा आप सिलिशिया नहीं देना चाहते किसी एहतियात की वजह से, वहाँ हेपेसल्फ दे सकते हैं आसानी से। हेपेसल्फ सिलिशिया के बाद मर्क देने के लिए और मरकरी के बाद सिलिशिया देने के लिए बीच में कुशनिक का काम करती है। अगर आपने मरकरी के बाद सिलिशिया देना हो तो बरह रास्त नहीं देना चाहिए, वो मुफीद नहीं है, बाज़ दफ़ा नुकसान पहुँचा देता है। लेकिन बीच में हेपेसल्फ की एक डोज डाल दें तो फिर बेफिक्र होकर दे सकते हैं। इसी तरह सिलिशिया से कन्वर्ट करना हो, शिफ्ट करना हो उस पे मरकरी पे, तो हेपेसल्फ बीच में दाखिल कर दें तो उससे फ़ायदा हो जाता है। रोज़मर्रा के गले की खराबियों में हेपेसल्फ की निशानी यह है कि इसका बलगम चिपका रहता है और उसको डिसलॉज करना मुश्किल होता है। बाज़ बलगम फ्री होते हैं, आए निकल गया, पीछे खुश्क खांसी की वजह खारिश होती है असल में, और वो अक्सर बीमारियों में यही मिलता है। लेकिन बाज़ जगह खुश्क खांसी तो नहीं होती है, मगर खुश्क से मिलती जुलती छोटा सा बलगम कहीं कुछ थोड़ा सा अटका होता है, उसको डिसलॉज नहीं कर सकते, उसको उखेड़ के फेंक नहीं सकते, और वो खलिश जो पैदा करता है वो हेपेसल्फ के कब्जे में है। और हेपेसल्फ की एक और इलामत यह है कि उसके गले में फांस का एहसास होता है। बाज़ दफ़ा जैसे कोई फांस फंसी हुई है कहीं और आप कोशिश करते हैं उसको निकालने की, वो निकलती नहीं। लेकिन अगर वाक़यातन कोई चीज़ फंसी हो तो वो हेपेसल्फ की बजाय सिलिशिया से निकलती है, और उसमें सिलिशिया लाजवाब दवा है। वो तो और बहुत जल्दी काम करती है और यकीनी काम करती है। खुदा के फजल के साथ कोई चीज़ कहीं अंदर चली गई हो, फंसी हुई हो, सिलिशिया से काम होगा। अगर इन्फेक्शन वगैरह में सिलिशिया काम नहीं दे रही और बदबू पैदा हो चुकी है, खराबी हो गई है, कुछ आपको और चाहिए, या मरकरी की इलामतें आ गई हैं, तो मरकरी देने से पहले हेपेसल्फ, और अक्सर सूरतों में हेपेसल्फ खुद ही उसका मुतबादिल बन जाता है, वरना फिर उसके बाद मरकरी। वो जो मैंने कहा था ना अंदर फांस का एहसास, ये अंग्रेजी किताबों में लिखा होता है फिश बोन। तो फिश बोन तो इन ही ज़्यादा फंसती होगी, हमारे मुल्क में तो बहुत कम लोग हैं बेचारे जिनको फिश नसीब भी होती है, तो इसलिए उनके लिए यही इलामत अच्छी है कि फांस कोई छोटा सा टुकड़ा किसी चीज़ का वो फंस गया है। बाज़ दफ़ा वो गन्ना चूसते वक्त वो उसकी भी छोटी सी फांस गले में अटक जाती है कहीं कहीं और खराश शुरू हो जाती है, उसमें हेपेसल्फ अच्छी चीज़ है। लेकिन अगर उस जैसी हो, यानी अगर वो हो तो सिलिशिया से निकलेगी। नज़ले में वो भी अच्छी है, छींकों वगैरह के लिए भी, लेकिन उसकी शर्त वही है कि नाक के अंदर या गले के अंदर कुछ चिमटा हुआ सा मादा मौजूद हो जो हटे नहीं। कभी कभी वो छींकों में तब्दील पैदा हो जाता है, यानी वो खारिश हल्की हल्की छींकें पैदा करती है। इसकी छींकों का ठंड सर्दी से बहुत ताल्लुक है। बाज़ लोगों को छींकें आती हैं, अगर सर्दी से गर्म कमरे में आए तो छींकें शुरू हो जाती हैं। बाज़ों को गर्म से सर्द में जाएं तो छींकें शुरू हो जाती हैं। इनकी अलग अलग इलामतें अलग दवाओं की निशानदेही करती हैं। अगर सर्दी से गर्म कमरे में जाएं और छींकें हों तो उसके लिए कौन सी दवा जहन में आती है, यानी चाहिए? याद है किसी को? जी नहीं, ब्रायोनिया। ये आपकी बात ठीक है कि सर्द मौसम से गर्म मौसम में दाखिल हो तो ब्रायोनिया का ख्याल आता है, लेकिन ये जो टिपिकल बात है पल्स्टिला में नुमायां बताई जाती है। वैसे हो सकता है ब्रायोनिया भी हो, क्योंकि ब्रायोनिया
सर्दियों से गर्मी में दाखिल होने वाली जो बीमारी तकलीफें हैं उस ज़माने में ज़्यादा बढ़ती हैं, उनका ब्राह्मण्य से ताल्लुक़ है। और गर्मी से सर्दी में दाखिल होने से छींकें आने पर कौन कौन सी चीज़ें हैं? ये सबडिला है एक, और सिलिशिया पे भी हो सकता है, नेट्रम में भी। लेकिन हैपर सेल्फ में यह है कि अगर सोते में भी एक हाथ भी बाहर आ जाए गर्म बिस्तर से, माहौल ठंडा हो, तो छींकें शुरू हो जाएंगी। यानी जिस्म के किसी उज़्व को सर्दी लगे और बाकी गर्म हो तो उस पर छींकें शुरू होना, यह हैपर सेल्फ की खास अलामत है।